प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना एक बार। इस भाई को लास्ट तक जरूर देखे इस भाई कितना अच्छा काम कर रहा है सच में यार। चिड़िया को दाना दे रहा है सच में, गजब कर रहा है, कितना प्यार से खिला रहा है यार। ऐसे भाई लोगों के लिए सल्यूट बनता है सच में यार। ऐसे भाई लोगों को सपोर्ट कर दिया करो आप भी सच में। देखो कितना झंडी लेके बैठा है, गजब हो गया यार। लाइक कर दे यार वीडियो को प्लीज़, कितना अच्छा वर्क कर रहे हैं यार लोग। सल्यूट ऐसे आ गया।